अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करता हूं तमाम दोस्त ठीक ठाक होंगे और खैर खैरियत से होंगे। दोस्तों, बच्चा पार्टी जो है बाइक सर्विस कर रही है और इनको बाइक चलाने का बहुत शौक़ है। तो मैंने इनको इस शगल में लगाया कि पहले आप इसको क्लीन करो, अच्छी तरह धुलाई करो, उसके बाद चलाने के लिए दूंगा। एक तो चलाता है बड़ा वाला जो बच्चा है और दूसरा भी चलाता है थोड़ा बहुत। सही तो वो भी नहीं चला सकते क्योंकि इनके पाँव अभी ज़मीन पे नहीं लगते। तो इनको मैंने इस काम पे लगाए हुए, मैंने कहा पहले इसको धुलाई करो, उसके बाद जो है ना फिर आपको चलाने के लिए दूंगा। और उस वजह से ये धुलाई कर रहे हैं अभी बाइक को। और बाकी ये देखिए, मकई की फसल लगाई हमने, बहुत अच्छी लगी हुई है। आप इसकी वीडियो देखिए, मज़ीद जो है आगे आपको दिखाते हैं। बहुत अच्छी वीडियो को लास्ट तक देखिए और कमेंट सेक्शन में तमाम दोस्त जो हैं वो अपनी राय से ज़रूर आगाह करें। वीडियो आपको कैसी लगी इसके बारे में आपने ज़रूर बताना है और दोस्तों के साथ शेयर करना है। और नए दोस्त जो देखने वाले हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी के निशान को लाजमी दबा लें ताकि आने वाली नई वीडियो जो है आप देख सकें। तमाम दोस्तों का बहुत शुक्रिया जो मुझे सपोर्ट करते हैं, मेरी वीडियो को देखते हैं और लाइक करते हैं।